दोस्तों ये दोनों लोग चोर होते हैं। जो एक आदमी होता है कार संभालता हुआ, उसका पर्स दिख रहा होता है और ये चोर भाग के आता है, इसका पर्स चुरा के भाग जाता है। लेकिन ये आदमी उसे तीर मारता है, लेकिन पीछे एक बच्चा होता है उसके थप्पड़ मार रहा होता है। लेकिन दोस्तों इस आदमी को उस पर तरस आ जाता है और दोस्तों उसकी ये हालत देख के उससे गले मिल लेता है। लेकिन ये बच्चा भी बहुत बड़ा चोर होता है, उसका आईफोन को ये चुरा लेता है। और दोस्तों जैसे ये हटता है और उससे हाथ मिलाने के लिए, और ये उससे हाथ मिला लेता है, लेकिन आगे इस लड़के के साथ जो हुआ उसे देख के आप भी हैरान हो जाओगे। उससे पहले आप लोग प्लीज इस वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। वो बच्चे के तरफ को ये देख रहा होता है, लेकिन जब उसके ध्यान में आता है तो ये बच्चे को रपटाता है।